जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद मुज़म्मिल हसन। एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे साथ मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज आपके लिए एक कारोबारी डिज़ाइन लेकर आए हैं, क्योंकि हमारे बहुत सारे पाकिस्तानी लोग ऐसे हैं जो डेयरी से, जानवरों से ना मोहब्बत करते हैं, शौक़ रखते हैं जानवरों का। तो वो कोई ना कोई रास्ता ढूंढते हैं कि हमें कोई रास्ता मिले कारोबार करने का और हम इस फील्ड में आ जाएं, किसी तरीके से घुस जाएं। तो एक प्लान आपके साथ लेकर आए हैं आज। प्लान जो है उसमें जो इनिशियल कॉस्ट है वो आपको बता देंगे, और उस पर टोटल दुरानिया कितना है वो आपको बता देंगे। उसमें आने वाली जो मुश्किलात हैं वो आपको बता देंगे। टोटल पूरे प्लान का क्या प्रॉफिट होगा वो बताएंगे, और पूरे प्लान पे जो ख़र्चा आपका आने वाला है वो इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो प्लान है जी बछड़ियों का। छोटी बछड़ियों को लेना, उनको पालना, उनको बड़ा करना। अब ये प्लान जो है इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं डिटेल में आपको दूंगा, ताकि आपको समझ आ जाए कि ये कारोबार क्या आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते। सबसे पहले तो आपने मार्केट से छोटी बछड़ियाँ ख़रीद लेनी है। ये मैं आपको जो प्लान दे रहा हूँ ये 20 बछड़ियों का प्लान दे रहा हूँ। ये 20 बछड़ियाँ जो है तकरीबन 6 लाख से लेके 7 लाख रुपए में आपके पास इधर ट्रांसपोर्ट करके आपके सेटअप पे चले जाएंगी। ये 25,000 से लेके 35,000 की रेंज में आपको मंडियों से बछड़ियाँ मिल जाएंगी। सबसे पहला स्टेप ये होगा कि बछड़ी की सिलेक्शन आपने करनी है। मैंने अक्सर देखा है लोग बछड़ियाँ ले जाते हैं तो वो सिलेक्शन कोई इतनी अच्छी नहीं होती, उन पर मेहनत होती है लेकिन बाद में वो तैयार नहीं होती। तो जानवर जो तैयार नहीं होता फिर उसका रेट नहीं मिलता। आप जितना मर्जी उसको तैयार कर लें, मिसाल के तौर पे अगर आप साहिवाल की बछड़ी ले लें, उसको आप बिल्कुल अच्छा प्रोटोकॉल दें और आप उससे 2 साल की उम्र में बच्चा ले लें, तो वो कभी भी आपकी वो बछड़ी 8 से 9 लाख रुपए में सेल नहीं होगी। ठीक है ना, आप मेरी बात समझ रहे हैं ना। तो इसी तरह आपने जो जानवर लेना है आपने उसको पूरी खुराक देनी है। आपने बछड़ी वो लेनी है जिसमें क्रॉस में वलैती ब्लड ज़्यादा हो और देसी ब्लड कम हो। वो आपको आगे जाके अच्छी तैयारी भी देगी और आपको अच्छे रेट पे सेल भी हो जाएगी। तो 7 लाख रुपए की आप इनिशियल इन्वेस्टमेंट लगा लें। ये जनाब वाली बछड़ियाँ 20 की तादाद में मुख्तलिफ मंडियों में फिर फिर के आप इसको फार्म पर ले आएंगे। इनके पहले 3 महीने में एवरेज दूध जो बछड़ियाँ आपसे पीएंगी वो तकरीबन 360 लीटर दूध ही आपसे पी जाएंगी। अब कई लोगों का सवाल होगा कि क्यों ना हम इनको काफ स्टार्टर पे पाल लें, सॉरी मिल्क रिप्लेसर पे पाल लें। भैया इस वक्त मिल्क रिप्लेसर जो है वो महंगा पड़ रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं आप। महंगा इसलिए है कि जो सबसे टॉप क्वालिटी का है वो स्प्रेफो ब्लू बहुत अच्छी क्वालिटी का है। 1 किलो पाउडर से आप 8 लीटर जो है दूध तैयार करते हैं। तो उसको बनाने के बाद जो ख़र्चा आता है ना वो 150 रुपये फ़ी किलोग्राम से ऊपर आ जाता है। तो आप ये जानते हैं कि गाय का दूध हमारे यहाँ पर लोग 110 में भी सेल कर रहे हैं, 120 में भी कर रहे हैं, 130 में भी सेल कर रहे हैं। तो दूध पिला लेना ही बेहतर है। तो पहले 3 महीने में मैं पहले एक बछड़ी की आपको कॉस्ट बता देता हूँ, फिर उसको हम 20 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। एक बछड़ी पहले 3 महीने में काफ स्टार्टर की मद में और आपके दूध की मद में 50,000 रुपया जो है ये आपका ख़र्चा करवा देगी। याद रखिएगा मैंने यहाँ पर दूध की कीमत जो है 130 रुपये लगाई है। अगर आपको दूध 130 से कम में मिल रहा है, 110 में मिल रहा है, तो ये कॉस्ट आपकी मज़ीद कम हो जाएगी। ठीक है जी। इसके बाद जो अगले महीने हैं, चौथे महीने से लेके 15 महीने तक, ठीक है, मैं अज्यूम ये कर रहा हूँ कि 15 महीने में हमारी जो देखभाल है उससे इंशाल्लाह ये बछड़ियाँ 300 kg प्लस हो जाएंगी। 300 से 325 किलो की 15 माह में हो जाएंगी इंशाल्लाह। तो ये जो ख़र्चा है चौथे महीने से लेके 15 महीने तक जो आने वाला है, इस ख़र्चे को अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो ये तकरीबन आपका 1,25,000 ख़र्चा यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है जी। इसमें जो चौथा, पाँचवा और छठा महीना है, इसमें जो हम वंडा दे रहे हैं वो 2 किलो दे रहे हैं, और साथ में तूड़ी दे रहे हैं, और साथ में मिनरल दे रहे हैं। फिर उसके बाद छठे महीने से लेके 15वें महीने तक एवरेज वंडा जो देंगे वो 2.25 किलो देंगे। साथ में एवरेज जो साइलेज देंगे वो 10 किलो देंगे, और साथ में तूड़ी और मिनरल देंगे। साइलेज का रेट मैंने लगाया 15 रुपये, और वनडे का रेट मैंने लगाया 90 रुपये। ठीक है जी। अभी सिर्फ मैं फीड की बात कर रहा हूँ। तो ये जनाब अली
एक दिन का बच्चा 15 महीने तक टोटल आपसे तकरीबन 1,80,000 रुपया जो है वो आपके जेब से माइनस कर देगा। उसके बाद उम्मीद है कि इंशाल्लाह 15 महीने की उम्र में हम इनको ब्रीड करना शुरू कर देंगे और ये प्रेग्नेंट होनी शुरू हो जाएंगी। और अगले 9 महीने में जो ख़र्चा इन पे आना है, जो अगले आपके 9 महीने हैं, उस ख़र्चे को अगर आप काउंट कर लें, इसमें जो हम ख़र्चा करेंगे प्रेग्नेंट करने के बाद, वंडा हम 2.5 किलो देंगे, साइलेज हम 15 किलो देंगे, साथ में तूड़ी देंगे 8 महीने तक। जब 9th मंथ हमारा स्टार्ट होगा फिर हम इनको क्लोजो प्रीमिक्स देंगे, वनडे की मकदार 4 किलो कर देंगे, 3.5 से 4 किलो, और साइलेज 15 किलो कर देंगे। ये सारे ख़र्चे को आप जमा कर लें तो ये ख़र्चा जो आपका बनेगा एक दिन की बछड़ी से लेके 2 साल की उम्र तक, इनको बच्चा देने तक, ये ख़र्चा जनाब अली आपका बन जाएगा 3,60,000। ठीक है जी, 3,60,000। ये सिर्फ़ और सिर्फ ख़र्चा मैं किसका बता रहा हूँ? सिर्फ फीड का ख़र्चा बता रहा हूँ, इसके अलावा मैंने कोई चीज़ ऐड नहीं की। अब हम आते हैं जी दूसरे अखराजात, जिसमें वैक्सीनेशन भी है, सीमन भी है, बिजली की कॉस्ट भी है, और जो वर्कर है उसकी कॉस्ट भी है। तो ये जनाब अली आपको 50,000 रुपया एक बछड़ी पे कॉस्ट आएगी। ठीक है जी। तो जनाब अली ये आपकी एक बछड़ी पे जो कॉस्ट टोटल बन गई फीड की मिला के, वो 4,10,000 से लेके 4,15,000 के बीच में आ गई। ये बछड़ी अब इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आपको बच्चा दे देगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमें पैसे कितने बचेंगे। पहले ये बात कर लें कि टोटल इन्वेस्टमेंट हमारी जो है कितनी हो गई। याद रखिएगा ये 4,15,000 जो है, इसमें मैंने जो पहले दिन की कॉस्ट थी ना बछड़ी की कीमत ख़रीद 35,000, वो मैंने शामिल कर ली हुई है। आप में से कई बंदे सोच रहे होंगे कि 35,000 की हमने ख़रीदी थी, वो कॉस्ट शामिल है या नहीं है, वो मैंने शामिल की हुई है। आप ये समझ लें कि 4,15 में वर्कर की कॉस्ट, बिजली की कॉस्ट, वैक्सीनेशन की कॉस्ट, मेडिसिन की कॉस्ट, फीड की कॉस्ट, और पहले दिन की बछड़ी जो आपने ख़रीदी उसकी कॉस्ट भी शामिल है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये आपको 4,10,000 में कॉस्ट की या ज़्यादा? आपने 4.25 रेंज में रखना है। अब 4.25 ये ऊपर वाला मैंने क्यों काउंट किया है, उसकी वजह है। पहली वजह ये है भाईजान कि सारी बछड़ियाँ जो हैं आपकी वो बचेगी नहीं। हो सकता है कि आप 20 बछड़ियाँ लेके आए, उनमें से 1, 2, 3, 4 आपकी अल्लाह को प्यारी हो जाए। हो सकता है, छोटे बच्चे को पालना ज़रा मुश्किल होता है। दूसरा प्रॉब्लम ये भी आ सकता है कि आप हो सकता है 15 माह पे ब्रीडिंग वेट ना ले सकें, आप 16 माह पे चले जाएं, 17 माह पे चले जाएं, 18 माह पे चले जाएं। हो सकता है कि आपकी बछड़ी 24 माह की बजाय 27, 28 या 29 माह पे बच्चा दे। तो ये सारे प्लस माइनस करके ना जी आप 4.25 लाख पे पहुंच जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ इनिशियल कॉस्ट थी आपकी 7 लाख रुपया, उसके बाद 4.25 लाख रुपया एक बछड़ी के ऊपर कॉस्ट आ गई। अगर मैं हिसाब लगाऊँ कि मेरी 20 की 20 बच गई मिसाल के तौर पे, तो ये जनाब अली तकरीबन है, अल्लाह भला करे, आपका कोई 85 लाख रुपया ऊपर लग गया खुराक की मद में, बच्चे को पालने की मद में। तो 2 साल के अरसे में आपने टोटल इन्वेस्टमेंट जो कर दी 7 लाख शुरू में की, तकरीबन 80-85 लाख बाद में कर दी, तो आप 90-92 लाख के करीब जो हैं आपने 2 सालों में जानवरों को पे लगा दिया। और इसके मद में, इसके नतीजे में आपके पास बछड़ियाँ हैं जो बच्चा दे चुकी हैं। अब आपने देखना ये है कि अब पैसा कैसे बनाना है, इसमें पैसे कितने बनेंगे, क्या माजरा होगा और रिस्क फैक्टर क्या है। पहला रिस्क फैक्टर मैंने आपसे शेयर कर दिया कि जनाब ये आपको अच्छे जानवर लेने पड़ेंगे। अगर जानवरों की सिलेक्शन में कहीं पे गलती हो गई, कोई ऐसा जानवर ख़रीद लिया जिसकी नस्ल अच्छी नहीं थी, तो इतना सारा ख़र्चा करने के बावजूद जब वो बच्चा देगी तो उसकी तैयारी अच्छी नहीं होगी, उसका हैवाना अच्छा नहीं बनेगा, उसका स्टेचर अच्छा नहीं आएगा, अल्टीमेटली वो आपको उतने रेट पे नहीं सेल होगी। आप जितना मर्जी शौक में चाहते रहे कि मैंने इसकी ये सेवा की है, मैंने वो सेवा की है, लेकिन रेट होता है जी मौके का, जानवर की सूरत हाल को देख के रेट बनाया जाता है। दूसरा रिस्क फैक्टर ये है कि मैंने बताया कि जानवरों की एक्सपायरी हो सकती है। ठीक है जी। तीसरा रिस्क फैक्टर ये है कि जानवर आपके हो सकते हैं कोई एक आधा जानवर ऐसा हो जो प्रेग्नेंट ना हो रहा हो, ये भी प्रॉब्लम आ सकती है। जानवरों में एबॉर्शन के प्रॉब्लम भी आ सकते हैं, जानवरों में बड़ी उम्र में एक्सपायरी का मसला भी आ सकता है। तो ये रिस्क फैक्टर हैं जो 2 साल के अंदर आपको देखने पड़ेंगे। और सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो है इस कारोबार का वो ये है कि आपको 2 साल के लिए जो है वो पैसे आपके रुक गए। मेरी बात समझ रहे हैं? वो आपके लगे जा रहे हैं, अभी आपके जेब में कुछ नहीं आ रहा। आपको जो भी रिफ़ंड होगा 2 साल के बाद होना है। अब हमारे पास मैंने जितने लोग देखे हैं पाकिस्तान में, वो इतना सब्र नहीं करते। वो कहते हैं कि यार आज पैसे लगाए हैं,
तो हमें फौरी तौर पर रिटर्न्स आने चाहिए। ठीक है जी। तो ये इसकी टोटल इकनॉमिक्स है। अब देखना ये है कि इसमें बचता क्या है। तो जनाब अली बचना इसमें यह है, अगर तो आप इसको फार्म पे रखेंगे, बेचने के 3 तरीके हैं जनाब। पहला तरीका ये है कि व्यापारियों को बुलाएं, आपके फार्म पर आएंगे, आपके जानवर को देखेंगे, रेट लगाएंगे, मौके पे आपको पैसे देंगे और ले जाएंगे। इस तरीके में आपको टोटल नुकसान होगा, टोटल नुकसान, कुछ नहीं बचेगा आपको। क्योंकि जो बंदा भी आपके पास आएगा वो रेट लगाएगा 3.25 लाख, 3.5 लाख, 4.25 लाख। आप हैरान हो जाएंगे कि आपके इतने अच्छे जानवर का रेट नहीं लग रहा। उसकी वजह यह है कि वो जो मिडल मैन है, वो जो व्यापारी है, वो आपकी मेहनत और आपके लगाए हुई इन्वेस्टमेंट पे खुद पैसे कमाना चाहता है। वो चाहता है कि आपको पैसे दें, अपनी जेब से लगा के वो जाके उसको मंडी में सेल करेगा और अच्छे रेट पे सेल कर लेगा, और सारी की सारी आपकी मेहनत की, जो आपने जो मेहनत की, उसका जो फल है वो व्यापारी ले जाएगा, जो मिडल मैन है वो ले जाएगा। इसलिए मैं इस स्टेप को कभी भी रिकमेंड नहीं करता। तो पहला स्टेप पे लग गया काटा। दूसरा तरीक़ेकार ये है जानवर को सेल करने का कि आपने जनाब अली इन जानवरों को मंडी में ले जाना है। तो जिस किस्म की मंडी होगी उस किस्म का वहाँ पे आपको रेट लग जाएगा। अमूमी तौर पे कभी मंडी तेज़ होती है, कभी मंडी हल्की होती है, लेकिन मैं जो मंडियों में जा रहा हूँ इस वक्त जो सूरत हाल ये है कि बहुत ही हल्के से हल्का जानवर भी 4.5 में, 4.25 में सेल हो रहा है। जो थोड़ा सा अच्छा जानवर है वो 5 से ऊपर निकल गया। ठीक है जी। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप ज़्यादा नहीं तो 5 लाख का पुट्ठा तो निकाल ही लेंगे। ठीक है जी। लेकिन बात ये है कि 5 लाख का पुट्ठा भी अगर हम कर लें तो 75,000 रुपया जो है वो एक जानवर ने आपको दिया। 75,000 को 20 से मल्टीप्लाई कर लें तो ये तकरीबन अल्लाह भला करे आपका तो 15 लाख रुपए बनते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि 90 लाख रुपया लगा के आपको 15 लाख रुपए की बचत हुई 2 साल के बाद। अब आप इसकी रिटर्न और इन्वेस्टमेंट देख लें कि ये कितनी बनती है। ये तकरीबन मेरा ख्याल है कि 18 से 20% बनती है। तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार अगर आप बैंक में पैसे रखवा दें तो बैंक आपको साल के बाद जो है 20% रिटर्न देता है। तो ये कारोबार हम 2 साल बाद हमें 18% या 20% रिटर्न दे रहा है, तो इसको करने का कोई फ़ायदा नहीं। ये मैं कारोबारी अंदाज से बात कर रहा हूँ। अब तीसरा तरीका क्या है? तीसरा तरीका सबसे बेहतर तरीका है, और तीसरा तरीका वो तरीका है कि जिसके ज़रिए आप थोड़ी सी पेमेंट अपनी बेहतर अंदाज से प्रॉफिट ले सकते हैं। और वो तरीका क्या है? वो तरीका ये है जनाब कि आपने अपने फेसबुक पेज बनाने हैं, अपने यूट्यूब चैनल बनाने हैं। आपने इन 2 सालों में जो भी आप बच्चियों के साथ कर रहे हैं, जो भी खुराक आप दे रहे हैं, जो भी उनकी सेवा कर रहे हैं, हर चीज़ आप सोशल मीडिया पे डालेंगे और लोगों को बताएंगे हम फ़लाँ हैं, फ़लानी जगह पे हैं, ये हमारे जानवर हैं, इनकी हम ऐसे सेवा कर रहे हैं और इनको हमने जब ये तैयार होंगे सेल करना है। आप उनकी वीडियोस लगाते जाएंगे। 2 साल के अंदर आप देखिएगा इन बच्चियों के बहुत सारे ग्राहक बन जाएंगे। मैं आज भी जानता हूँ हमारे 80% फार्मर ऐसे हैं जो मंडियों में नहीं जाते, घबराते हैं। उनको पता है कि मंडियों में दगा है, 2 नंबरी है, जानवरों को डके लगे होते हैं, जानवर बाद में तंग करते हैं, स्यापा बन जाता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फार्मों से जानवर लेना चाहते हैं। इस तरीके से आपके पास लोग पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से जब आप सेल करेंगे वो चल के आपके पास आएंगे, तो आपको अपने फार्म पे जानवर की जो है वो अच्छी कीमत मिल जाएगी। यहाँ पे आप 5.25 से 5.5 लाख तक भी जो है अपना जानवर जो है वो सेल करने में कामयाब हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप 1.25 लाख रुपया भी एक जानवर के पीछे बचा लें तो 20 जानवर हैं, ये तकरीबन 25 लाख रुपया जो है आपको फ़ायदा होगा 2 साल के बाद। अब ये 25 लाख रुपया मिसाल के तौर पे आपने कमाया, तो ये रिटर्न और इन्वेस्टमेंट जो है 2 साल के बाद तकरीबन 25 से 30% बनती है। एक साल पे 15% हो गई, दूसरे साल फिर 15, मतलब आपने जो पैसा लगाया वो आपको 30% उसने रिटर्न दे दिया। अब इसमें वो लोग जिनके पास तो पैसा मौजूद है, 1 लाख ताजी 90 लाख या 1 करोड़ मौजूद है, वो तो शायद इसको इतना अपीलिंग नहीं समझेंगे, क्योंकि वो तो ये सोचेंगे ना कि आज अगर हम बैंक में पैसा रखवा दें तो उनको 20 लाख रुपया तो साल में 1 करोड़ के पीछे बैंक दे देगा, तो 2 सालों में वो 40 लाख कमा लेंगे। तो इतनी मेहनत करने के बाद 25 लाख कमाने का क्या फ़ायदा? ये मैं कारोबारी बात कर रहा हूँ। ठीक है जी। यहाँ पर बहुत सारे बैंक ऐसे हैं जो इस्लामिक बैंक कारी कर रहे हैं, और मुफ्तियान जो हैं, आपके मुफ्ती साहब कई सारे हैं, जैसे मिज़ान बैंक है, उनकी इस्लामिक बैंकिंग है, वहाँ पर जो है वो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो अब बात ये है कि ये करे कौन? ये वो बंदा कर ले जिसके पास इकट्ठा 90 लाख नहीं है। ठीक है, जिसके पास 8-10 लाख रुपए मौजूद है, वो बच्चियाँ ले आए और आगे से कमाई कर करके थोड़ा थोड़ा लगाता जाए। ठीक है जी, हर महीने जो है अपनी कमाई से इन पे इन्वेस्ट करता जाए, उसके लिए सूटेबल है।
वो ये कारोबार कर सकता है, या वो बंदा ये कारोबार कर सकता है जिसने इन जानवरों को आगे मिल्किंग पे खुद लेके आना है। आज वो मंडी में जाता है तो उसको 5.5 लाख का जानवर मिलता है जनाब, दूध वही 20-22 किलो, तो 5.5 लाख का जानवर है, वो 20 जानवर लेकर आए तो उसकी तकरीबन 1 करोड़ से ऊपर की इन्वेस्टमेंट यकदम बन जाती है। जानवर भी बीच में ख़राब भी होते हैं, बीमार भी होते हैं, इश्यूज़ भी आ जाते हैं, डक्के भी लगे होते हैं, 2 नंबरिंग भी होती हैं। तो इस तरीके से वो बंदा जिसके पास 1 करोड़ या 1.25 करोड़ मौके पे मौजूद नहीं है, वो बंदा मार्केट में जाके छोटे बच्चे ला सकता है और 2 साल के बाद वो अपना एक डेयरी फार्म की बुनियाद खड़ी कर लेता है और इन बच्चियों से वो मिल्किंग में अपने जानवर जो है वो स्टार्ट कर लेता है। याद रखिएगा कि हमारा फार्मर ना जी कैलकुलेशन नहीं करता। आप यकीन करें, जिस दिन ये कैलकुलेशन करने बैठ गया ना, उस दिन ये जितने व्यापारी मंडियों में जानवर ला के सेल करते हैं ना, इनकी रोजी रोटी बंद हो जाएगी। ये यकीन करें, फार्मर से सस्ते तरीन दामों पे जानवर लेके आते हैं और मंडियों में जाके जानवरों को फरोख्त करके ये अपनी जेब में पैसे डालते हैं। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे आज तक कभी मिडल मैन का नुकसान नहीं हुआ। व्यापारी जो है वो हमेशा फ़ायदे में ही रहता है। वो जिस मर्जी कारोबार को उठा के आप देख लें, मिडल मैन को कभी नुकसान नहीं हुआ। उसके पास पैसा है, उसके पास इन्वेस्टमेंट है, वो गरीब बंदे को पैसा दे के, अभी जैसे गंदम है, इस वक्त गंदम जिस बंदे के पास पैसा नहीं है वो 3000 की भी सेल कर रहा है, 3200 की भी सेल कर रहा है, 3400 की भी सेल कर रहा है। उसके पास पैसे नहीं है बेचारे के पास कि वो 6 महीने अपने पास रख ले। तो ये मिडल मैन क्या करेंगे, ये गंदम खरीद लेंगे, स्टॉक कर लेंगे, बाद में जब गंदम का रेट बेहतर होगा मंडी में निकाल के अपने पैसे कमा लेंगे। तो ये नुकसान नहीं उठाते। तो याद रखें, वो लोग जो बच्चों का कारोबार करना चाहते हैं, कौन लोग करें? वो लोग करें जिनके पास इकट्ठी 1 करोड़ की इन्वेस्टमेंट नहीं है, जो आहिस्ता आहिस्ता इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो कर लें। और वो लोग जो डरते हैं मंडियों में जाने से, परेशान हैं और वो चाहते हैं कि अच्छा जानवर बनाया जाए, सेक्स सीमन के बच्चे लिए जाएं और आहिस्ता से स्टार्ट किया जाए, यकदम करोड़ की इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, वो बंदे जो हैं इस प्रोसेस को जो है अपना लेकर जाएं और 2 साल बाद जो है अपने फार्म को मिल्किंग फार्म में कन्वर्ट कर लें। तो ये टोटल सिनेरियो था। मज़ीद कोई सवाल आप पूछना चाहते हो तो नीचे आप ज़रूर पूछ लें, इंशाल्लाह हम आपको उसको भी एड्रेस कर देंगे। ले जी, आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें, 5 वक्त की नमाज़ बाद जमात अदा करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।